एक मिनट में हार्ट में S1 S2 साउंड कब सुनाई आता है? यहाँ देख पा रहे होंगे S1 साउंड कब आता है? जब क्लोजर होता है किसका? आर्टरियोवेंट्रिकुलर वॉल का। ठीक है, ये वॉल कौन से होते हैं? तो ट्राइकस्पिड वॉल और बाइकस्पिड वॉल। ये प्रेजेंट कहाँ होते हैं? राइट साइड राइट एट्रियम और जो राइट वेंट्रिकल के बीच में एक वॉल होता है, और लेफ्ट साइड लेफ्ट एट्रियम लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में एक वॉल होता है। ठीक है, तो तब जो साउंड सुनाई आता है उसे कहा जाता है लफ साउंड। और लफ साउंड कब आता है? जब क्या होते हैं, हमारे दोनों हार्ट की राइट और लेफ्ट साइड के वॉल क्या होते हैं? क्लोज होते हैं, तब ये साउंड सुनाई आता है। ठीक है, ओके। देन हम समझते हैं S2 साउंड कब सुनाई देता है। ठीक है, तो S2 साउंड जो होता है उसे डब साउंड कहा जाता है। ये कब आता है? तो ये ऑडिबल होता है जब क्लोजर हो जाता है किसका? सेमिलुनर वॉल का। ठीक है, अब ये जो सेमिलुनर वॉल कौन से होते हैं? एवोटिक वॉल और पल्मोनरी वॉल जब क्या होते हैं? क्लोज होते हैं, तब डब साउंड सुनाई आता है।